Morning students, today we are going to learn towards joining sound of U. U की साउंड क्या होती है? अ. आज हम करेंगे साउंड ऑफ U. फर्स्ट है हमारे पास U एंड G. U की साउंड क्या होती है हमारे पास? अ. और जी की ग. तो ये हमारे पास क्या बन गया? अ ग अग. ये हम कैसे रीड करेंगे? यू की साउंड क्या होती है? अ. जी की ग. तो ये क्या बन गया? अ ग अग. नेक्स्ट है हमारे पास यू एंड एन. यू की साउंड क्या होती है? अ. और एन की न. कैसे करेंगे इसको? अ न अन. ये क्या बन गया हमारे पास? अ न अन. नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड यू एंड पी. यू की साउंड क्या होती है हमारे पास? अ. और पी की प. क्या बन गया हमारे पास? अ प अप. ये यू है हमारे पास और ये क्या है? पी. यू की साउंड क्या होती है? अ. और पी की प. तो ये क्या बन गया? अ प अप. नाउ नेक्स्ट है हमारे पास U एंड B. U की साउंड क्या होती है? अ. और B की ब. तो ये क्या बन गया? अ ब अब. नेक्स्ट है हमारे पास U एंड T. U की साउंड क्या होती है? अ. और टी की ट. अ ट अट. अट. नाउ ये हमारे पास थी साउंड टूवर्ड्स जॉइनिंग साउंड ऑफ यू. एक बार हम दोबारा इसको रीड करेंगे. फर्स्ट है हमारे पास यू एंड जी. यू की साउंड क्या होती है? अ. और जी की ग. अ ग अग. सेकेंड है हमारे पास यू और एन. यू की साउंड क्या होती है? अ. और एन की न. तो ये क्या बन गया? अ न अन. थर्ड है हमारे पास यू एंड पी. यू की क्या होती है? अ. पी की प. अ प अप. नेक्स्ट है हमारे पास यू एंड बी. यू की क्या होती है? अ. और बी की ब. तो ये क्या बन गया? अ ब अब. ये हमारे पास नेक्स्ट यू एंड टी. यू की क्या होती है? अ. और टी की ट. तो ये क्या बन गया हमारे पास? अ ट अट. आज हमने पढ़ी है टूवर्ड्स जॉइनिंग साउंड ऑफ यू. I hope you like it. If you like my video, please like, share and subscribe for more videos. Thank you. Have a nice day.